हेलो गाइस, मिले एक नई वीडियो में। इस गेम का नाम क्या है? हेलीकॉप्टर फाइट 2 बेड। जिस गेम का नाम है हेलीकॉप्टर फाइट 2 दुश्मन एंड गेम। यस। ओए ओए ओए, एक बार में दोनों फूटे, लेकिन कुछ जगह नहीं फूटे। ओए, वो तो ऑटोमेटिक ही मर गया। कोई आया नहीं, लगता है कि वो पीनल आंटी नहीं, डिम्पल आंटी। तेरी मम्मी का नाम सुन के तो वही बोल रहा हूँ। ये ले, खड़ ऐसे गोली चलाते रहने का। ओ देख 60 के लिए। जेमिल, मैंने कहा था मैं जाओ घर जा। रियांश हमें बंद कर दो। लगता है ये भूत वाला है, लगता है। नहीं, ये भूत वाला नहीं है, भूत वाला ही है। क्या है? इसमें भूत का है? चल बता। आ रुकना, उसके बाद ऐसा भूत को मारूंगा ना। नहीं, मैं मारूंगा भूत को। छोटा भूत आएगा, मैं मार दूंगा। एक भूत में मारूंगा, एक भूत तो मैं बड़ा भूत मारूंगा। हाँ पता है। ओपी हेडशॉट। साला बॉट मारता भी नहीं। मार ओ ओए, इसने तूने मार दिया। और तूने उसको, ये तो चमत्कार हुआ। नहीं दोनों एक साथ में चमत्कार। नहीं तू जेमिल, तूने उसको मारा, उसने तेरे को मारा। चमत्कार। ओए अभी गिर देता। जेमिल, एक दिन डॉन का डॉन नंबर 2 की तरह बोल रहा था ना, कविता के बच्चे। मैं तुम्हारी तरह क्यों बोल रहा हूँ? कविता के बच्चे, कविता को छोड़ और भाग, ऐसे कहा था ना। कविता के बच्चे इस बार मैं बच गया उससे। यार ओए, भूत आ गया। ओ भी, तूने भूत को कैसे सबक सिखाया है? मैं फिर भूत तेरे को मार देता। घूमपक एक बार मैं मर जाता हूँ, फिर एक बार भूत से मरेगी। लेकिन तूने भूत से मार खाना, दिखते हैं वो कैसे मारता है। अगर इस वो वाली शील्ड 3 मिल जाए तो देखा कैसी गोली चलाता हूँ मैं। लेकिन जेमिल, वो भूत का है। भूत आएगा अभी नीचे। इसको खत्म करूँगा ना, इनकी पूरी फैमिली को। आजा बेटे, तेरे को मारा। तोड़ू लाले। ओए, इसके पास भी तेरी जैसी बंदूक है। मेरे जैसी बंदूक नहीं, एक की है। अपन के पास थॉमसन है, उसके पास एक की है। मेरे को तो खाने का मन हो रहा है। ये सपना देख रहे हैं। नहीं, उसके पास शक्ति है। भूत आजा बेटे, आजा बजा दूंगा तेरा बाजा।
आजा बेटे आजा, ये जेब में बदलेगा तेरा मजा। इस बार मैं स्लो मोशन में अबे मार, अभी मेरे को मार देता। आजा बेटे आ गया, मर गया पुतला। उसने वेस्ट पहनी थी फिर भी मर गया। ओ यार पहले उसको मारना था ना, उसके ऊपर ही निशाना करके मारता हूँ। एक मिनट मैं भूत को मार के देता हूँ, ये वाला नहीं तू ही कर। मैं उस बंदे को मार के देता हूँ जिसने जियन साहब मैं बदला लूँगा, उसका खुद ही मैं बदला लूँगा। ठीक है आजा बेटे आजा, बेटे आओ बेटे। अब मैं गोली चलाते ही रहूँगा। मर गया। मेरे को तो एकदम से डर ही दिया। पीछे ही पड़ गई तेरी गोली का पिछला। अब हम सबको दिखाओ कि क्या स्पेशल सिखाया है तुमने इनको। ये तुम्हारी बात नहीं मानेंगे। ओपी देर का न्यू गन खोल के दी। कौन सी? ये और पैसे 35 हो गए। अरे अभी तो एक बारी बाकी है, फिर दूसरी आएगी, इसमें तू लड़ेगा ना। उसमें से उस वाले भूत से मैं आगे बनूंगा। ओपी ये तो मैं भी नहीं कर सकता। मेरे बाप को क्या सिखाया वो भी तो दिखाओ। ओके मोटू दिखा दो। साथियों, हमने इसे डॉग को सिखाया है कि मालिक से खर्चा कैसे करवाते हैं। मालिक से? वो कैसे? टाइगर?